कोल्ड एंड कफ होने का क्या कॉज हो सकते हैं। कोल्ड एंड कफ होने का रीज़न वायरल इन्फेक्शन आइदर बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है जो बार बार होता रहता है। बच्चों में भी होता है, ये बड़ों में भी होता है। बच्चों में वायरल इन्फेक्शन है तो आपको सोर थ्रोट, रनिंग नोज, समटाइम कफ भी मिलता है। और बैक्टीरियल इन्फेक्शन में भी सोर थ्रोट को और रनिंग नोज एंड कफिंग वगैरह मिलता है, और फीवर भी साथ में रहता है। हाँ, समटाइम्स क्या होता है कि बच्चे बार बार बीमार पड़ रहे हैं, क्या रीज़न हो सकता है। तो एक बच्चे को किसी को इन्फेक्शन हुआ तो सेकेंड बच्चा भी इन्फेक्टेड हो जाता है, बिकॉज ऑफ बच्चे को सेंस नहीं है, प्रॉपर मैनर्स नहीं है, हाइजीन कैसे मेंटेन रखते हैं इसका पता नहीं है उसको। तो इसके लिए पेरेंट्स जब भी बच्चे बाहर जाते हैं तो वो अंदर घर जब प्ले एरिया में जाते हैं, वो खेल के आते हैं, तो उनका हैंड वॉश प्रॉपर कराएं, उसको गार्गल करना बताएं। आप सूप वगैरह दे सकते हो। आप इनिशियल स्टेज में जब इन्फेक्शन होता है तभी आप प्रिवेंशन लेना स्टार्ट करो, और प्रॉपर उसको, अगर वायरल इन्फेक्शन है तो 3 डेज में ऑटोमेटिक वो चला जाता है। साथ में प्रिवेंशन में आप क्या कर सकते हो, क्योंकि उसके न्यूट्रिशन उसका अच्छा रखो, न्यूट्रिशन में आप प्रॉपर उसको डाइट दो, और सन का एक्सपोजर, फिजिकल एक्टिविटी, सारी चीज़ें करो। हाँ, कुछ अगर बड़ों में बार बार इन्फेक्शन हो रहा है तो आप सोच सकते हो कि उनको एलर्जी भी हो, शायद एलर्जी हो, या इधर साइनस या सेकेंडरी इन्फेक्शन कुछ हो, तभी बार बार होता है। इम्यूनिटी इंप्रूव करने के लिए कौन कौन से विटामिन हेल्प करते हैं मैं आपको बता रही हूँ। ऐसे तो इन जनरल देखा जाए तो ओवरऑल आपका हेल्थ ही मैटर करता है कि आपकी इम्यूनिटी में, लेकिन सम मेडिसिन सम विटामिन में भी हेल्प, लाइक विटामिन सी एंड जिंक एंड विटामिन डी हेल्प करती हैं। अगर लंबे टाइम तक इन्फेक्शन है, बार बार कोल्ड एंड कफ हो रहा है, नहीं ठीक हो रहा है, तो आप एलर्जी है, आइदर साइनस है, आइदर कोई और इन्फेक्शन है, ये जानने के लिए आपको किसी डॉक्टर को कंसल्ट करना पड़ेगा, जो कि आपको आपकी सिम्टम्स के अकॉर्डिंग कुछ इन्वेस्टिगेशन करा के क्या प्रॉब्लम है ये डायग्नोस करके उसकी ट्रीटमेंट करेंगे। देन यू समटाइम्स बाद आप पाओगे कि आपको बार बार कोल्ड एंड कफ होने की प्रॉब्लम कम हो गई है। ये इट इज़ द ग्रेजुअल प्रोसेस, ये एक दिन में नहीं होता है। इम्यूनिटी भी अगर किसी की इम्प्रूव करनी है तो वो भी ग्रेजुअली ही होता है, एक दिन में नहीं होता है। हाँ, बच्चों में इम्यूनिटी इम्प्रूव होने का क्या प्रोसेस होता है कि बच्चे कोई किसी इन्फेक्शन के कैच में, इन्फेक्शन के अफेक्ट में जल्दी आ जाते, बिकॉज ऑफ उनकी इम्यूनिटी अभी बिल्डअप ही नहीं हुई है। तो वो जैसे कैच करेंगे इम्यूनिटी, और उनका जो इम्यून सिस्टम है उसके उस बैक्टीरिया या वायरस के अगेंस्ट पे फाइट बैक करेगा, और ऐसे कर करके ही वो इम्प्रूव होगा। दैट इज नॉट वन डे में कुछ भी नहीं होने वाला। हाँ, ठीक है। फॉर दैट बात करें होम्योपैथिक मेडिसिन की, हाँ, होम्योपैथिक में बहुत अच्छी अच्छी मेडिसिन है जो बहुत अच्छा वर्क करती है इम्यूनिटी पे, लाइक इम्यूनिटी इन जनरल, क्या इम्यूनिटी आइदर कोल्ड एंड कफ पे, लाइक एकोनाइट, आर्सेनिक, ब्रायनिया, बेलाडोना, रॉस्टॉक्स, बट इट्स डिपेंड ऑन द सिम्टम्स। सारी मेडिसिन वर्क करती हैं कोल्ड एंड कफ पे, पर ये सिम्टम्स पे बेस होती है, सिम्टम्स के अकॉर्डिंग ही मेडिसिन लेना पड़ता है। इसके लिए फॉर दैट यू हैव टू कंसल्ट एनी होम्योपैथिक डॉक्टर, जो कि आपको आपके सिम्टम्स के अकॉर्डिंग क्या आपको सूट होगा वो मेडिसिन प्रिस्क्राइब करेगा। फॉर दैट, थैंक यू।